ऐसे में ये मशीन लंग्स की मदद करती है, यानी वेंटिलेटर की मदद से ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स को ठीक किया जा सकता है। वेंटिलेटर को रेस्पिरेटर, ब्रीदिंग मशीन और मैकेनिकल वेंटिलेशन भी कहा जाता है। ये वेंटिलेटर लंग्स में एयर पुश करते हैं और इस एयर में ऑक्सीजन का लेवल बढ़ा हुआ होता है। वेंटिलेटर में ह्यूमिडिफायर भी होता है जो एयर सप्लाई में हीट और मॉइस्चर को भी ऐड कर देता है ताकि ये एयर पेशेंट के बॉडी टेम्परेचर से मैच कर सके। जब पेशेंट के ब्लड में इनफ ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती है और उसके लिए सांस लेना बहुत ही मुश्किल हो जाता है,